हेलो गाइस, आज की वीडियो में आपके लेकर आए हैं डाउनलोड रिंगटोन सॉन्ग सेट कैसे करें। सो गाइस, वीडियो स्टार्ट करने वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। सो गाइस, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले आपको सेटिंग ऑप्शन है, सेटिंग ऑप्शन पर क्लिक करें। सेटिंग ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको देख सकते हैं यहाँ पे साउंड में वाइब्रेशन का ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक करें। इस पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे आना है फ़ोन रिंगटोन पे, इस पर क्लिक करें। इस पर क्लिक करने के बाद आपको अगर गैलरी में जाके सेट करें तो गैलरी में से जाके सेट कर सकते हो, और वैसे करने हो तो वैसे ही कर सकते हैं। तो गाइस, यहाँ पे ऐड रिंगटोन आ रहा है, इस पर क्लिक करें। इस पर क्लिक करने के बाद आप देखते हैं यहाँ पे कोई सी भी रिंगटोन अगर डाउनलोड कर रखी हो, उस पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आपकी यहाँ पे आ जाएगी फ़ोन रिंगटोन में। तो गाइस, देख सकते हैं यहाँ पे मिट्टी की टिप मेरी ऑलरेडी है, इस पर मैंने क्लिक करी और यहाँ से ओके कर दिया। ओके करने के बाद हमारी रिंगटोन सेट चेंज डाउनलोड रिंगटोन सेट हो चुकी। तो गाइस, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टाटा बाय बाय।